गाइस, बैक टू माय चैनल। सो आज मैं रेसिपी दिखाना स्टार्ट करने जा रही हूँ। चलो स्टार्ट करते हैं। ये देखो, शुभ शुभ बोले। इसके मुंह से कितनी बदबू आती है और ये चिराती भी देखो। इसका कांच वाँच जो कुछ भी नहीं कच्चा। हाँ चलो खेलने की। अब हम इसके साथ खेलते हैं। मतलब कैसे ये जो नहाना करना शुरू करना शुरू करना तो मेरा पैर भी पकड़ लेता है। आ आ क्या हुआ? अच्छा तो खोलने के लिए होता है। खोलने के लिए बच्चों तो आप देख सकते हो असली में काट रहा है मुझे। ये देखो, आउच नो शिफू, आउच। चलो तो इतने मिनट का सो आप उसको कैसे सुना सकते हैं मैं बताती हूँ कि वो 2 मिनट में कैसे सूझ जाए। देखो इसकी दाग बहुत खतरनाक है। ये क्या हुआ? अरे नहीं नो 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 नो, क्या कर रहा है? मक्खी मारी मच मारी मक्खी, आजा। देखो मैं बताती हूँ आपको कि ये सो कैसे सकते हैं। सबसे पहले मैं इसके दांत दिखाऊंगी, कितने खतरनाक दांत है इसके। अबे क्या हुआ? क्या हुआ है? हुआ क्या? क्या हुआ है? क्या हुआ? उसकी वो हर दिखता रहता है। और मैं उसके मुझे सर पे ये होता है, उस सर वो सीधा पड़ जाएगा खुद इस तरह से। वो हम उसे खुद पढ़ा देते हैं। मैं तो देखते वो आँख बंद कर दिया। देखो कराया इसने, देखो आँख बंद कर दी इसने। उसका वो बंद नहीं है। उसकी एक मक्खी है, देख सकते हो उसको मक्खी उड़ा दिया। मतलब उसको नहीं आ रही। देख सकते हो आप जब उसकी आँखें बंद होने को बताती हूँ ना। अच्छी छोटा कर देती वाली। ये खेलने का मूड बना दे इस तरह से। और आप उसको ऐसे भी कर सकते हैं, इस तरह से उसकी आँखें बंद कर जाते हैं खुद। और उसको हर रोज़ प्यार करेंगे। उसके दर्द होते हैं सब जगह, उसको करिए ऐसे ऐसे। तो ये इतना ही। वैसे ये जर्मन शेफर्ड था, आपको ये जर्मन शेफर्ड नहीं लग रहा होगा क्योंकि ये लड़की है। चलो गाइस बाय। वीडियो अच्छी लगी तो मेरी वीडियो को लाइक करना। बाय गाइस, थैंक्स फॉर वॉचिंग।